इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ वन प्लस फोन में कीबोर्ड टाइपिंग साउंड कैसे इनेबल करते हैं। इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं, इसे ऊपर स्लाइड करते हैं, एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं, कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक करते हैं, मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करते हैं, जीबोर्ड पे क्लिक करते हैं, प्रेफरेंसेस पे क्लिक करते हैं, इसे ऊपर स्लाइड करते हैं। अब देख सकते हैं यहाँ लिखा है साउंड ऑन की प्रेस, ये बाय डिफॉल्ट डिसेबल किया हुआ है। इसे यहाँ क्लिक कर इनेबल करते हैं। वॉल्यूम ऑन की प्रेस पर क्लिक करते हैं। कीबोर्ड पर टाइपिंग करते समय टाइपिंग का साउंड कितना आएगा इसे यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। फुल साउंड करने के लिए इसे राइट की तरफ मूव करते हैं। इसी तरह से इसे कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। हम इसे यहाँ पर 50% पर सेट करते हैं। ओके पर क्लिक करते हैं और अब ये सेटिंग इनेबल हो चुका है। इसे बैक करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।